I think who else have joined the meeting? Sonam, Anju, and Sonali. You can turn on your video, guys. Actually, I'm at work, so it may not be possible. Hello, Anju. I guess this is good the afternoon. First time we are seeing each other's faces, apart from true. The videos on YouTube. Sonam, are you there? Yes, sir, I'm here. Good. Yeah, I'm at work now, so it may not be possible for me. Even on Sunday? No, yes, sir. Do you have some time to attend the meeting or? No, sir. I have, but I can't. Okay, so feel free to leave the meeting if when you feel like that you have to go. Yeah, sure, sir. Okay. Let me call Inti. How about Shekhar? Shekhar not here? No, not yet. Not even Shekhar. Yeah. Shekhar told me he's going to join. Pinky is saying just wait for some time. Yeah, sure. So who else is missing? Abhishek also required, sir. Say it again. Abhishek, I'm not sure what Abhishek. I think Neha is not going to attend. I mean, she's busy in the lab. Yeah. Shekhar is supposed to come, I think. I'm trying to call him. Tell me, कब किसके इंटरव्यू स्लॉट्स जिसको मिले हैं स्टार्ट फ्रॉम हिमानी माई इज ऑन 8th ऑफ जुलाई आई हैव इंटरव्यू ऑन 8th एंड बायोमेट्रिक्स इज ऑन 7th यस सर अच्छा 7 तारीख को 8 तारीख हाउ अबाउट अंजू सर माइन ऑन 15 जुलाई सर इंटरव्यू सर यस सर सोनम आई थिंक स्टिल वेटिंग राइट Yes, sir. Yeah. And, how about Sonali? Sonali is not gonna attend today. Hello, everyone. Hi, oh, hello. Look at who's here. how are you, Pinky? I'm good, sir. How are you? Long time. Yeah, good. No see. it's been a very long time seeing yes, this picture sir. More. Yeah. So how about Himani? Sonali is not attending? No, Sonali is there. Yes, sir. She's there. Oh. So where are you hiding? Oh, you're hiding somewhere. Where is Anju? Abhishek texted me. I'm here. I think he's in some hospital. Oh, yeah, here. Sonali, did you get the appointment? Yes, sir. My interview is on 12th July, Mumbai. 12th July. Are you excited? I think you all are excited. Yes, sir. Yes. Yeah. You must be excited. I think the stage is all set, right? Jitni aapne mehnat ki is point pe aane ke liye, where you can get to access to US universities, right? And it's a great opportunity and time bahut acha hai. You have to enjoy this moment. Right, you're gonna pass through and go. Time nikal jata hai, to probably us stress mein ki interview this and that enjoy nahi karte. Enjoy every bit of moment. That remains the key. Okay. जिस पे आपका control है उसको करने की कोशिश की जाती है. जिस पे आपका control नहीं है उसको सोचने की जरूरत नहीं होती. It's a very simple thing. Yes, sir. Thank you. Do you agree? Yes.
So, Pinky, why don't you start sharing? Do you know everyone here, Pinky? No, sir. I just know on to my sister. Why don't everyone introduce themselves? I think now they are feeling like they are having their interviews. So, Himani is here. I think probably you know Himani. Yes. I saw video Have you talked to each other? I mean, not we yet. Have. I don't think so. Pinky remembers anymore. I talked with Himani. Yes, I remember. From Faridabad. Yeah, exactly. Yeah. Yes. Yeah. Now I remember it. Pinky, did you ever talk to Anju? And how about Sonali? Sonali is from chemistry, medicinal chemistry. Sonali, can you introduce yourself? Hi, I'm Sonali. What to say? I think you have some network issue. Your voice is not that clear. I'm so sorry. No, now it's clear. Now it's clear. Okay, so I'm in for medicine and chemistry at Sunny Buffalo. She's going to New York State, so another destination to roam around. Yes. Oh my God. How about Sonam? Sonam is still there? Yes, sir. Okay. So Sonam is also from physics, University of Rajasthan. Can you introduce yourself, Sonam? I'm Sonam, and I'm working as assistant professor in Biani Girls College now. I did my master's from here only. Now I got selected to New Mexico State University and also at the Western Michigan State University. Yeah. And from the New Mexico State University, I got full scholarship and stipend also. Mm-hmm. Ooh, that's great. Congrats. Thank you. We are missing, I think Shekhar is not here. I'm not sure. Abhishek texted me, he cannot, and Neha cannot do it. So let's start. I think Pinky is the recent guest, I think. Pinky? Yes, sir. Why don't you share your experience, I mean, how you prepare, then an actual interview, those kind of things. You're going to be very helpful to others. Okay, let me start. I'm also feeling like I'm giving a presentation. So nervous. अच्छा मतलब अभी तक तुमने मतलब वन बाय वन जैसे बताना मेरे को कि अभी तक तुमने तैयारी की है क्वेश्चन सी कहाँ से देख रहे हो कहाँ से प्रिपेयर कर रहे हो सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम हिमानी नॉट फ्रॉम अंजु नथिंग मच एक्चुअली अभी बस ऑनलाइन कुछ क्वेश्चंस देखे हैं जो बहुत बेसिक जनरली पूछे जाते हैं दैट व्हाट इज योर कोर्स अबाउट व्हिच यूनिवर्सिटी यू आर गोइंग why you have chose that particular course or university. Good. Mm-hmm. Just the basic ones, not particularly ki kuch taiyari wala bhi nahi kiya kuch. Achha. Next, move to Sonam. Actually, I'm waiting for my I-20 letter, so I haven't seen any questions right now. Yeah. Oh, okay. You are waiting for your I-20, yeah? Yeah. Okay, then Sonali. Yeah, I have just seen basic things like why are you going to this university and all. Mm-hmm. I'm just worried about the gap. Another thing is like I think everything is fine other than equation, and maybe chemistry is under TAL, so I need to do that also. Okay. Good. Next is Anju. मैंने जितने भी क्वेश्चंस प्रिपेयर किए सारे टेलीग्राम से किए हैं मैंने वहां पे ग्रुप ज्वाइन कर रखे हैं जहां पे लोग अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं जो क्वेश्चन उनसे पूछते हैं वो शेयर करते हैं तो मैंने वहीं से मैं पढ़ रही हूं कि उनके रिजेक्ट क्यों हो रहे हैं और क्या वो हो रहा है क्यों वो चीज मेन आई थिंक कि रिजेक्ट क्यों हो रहे हैं वो चीज ज्यादा ध्यान में रखनी है बस क्वेश्चन सेम ही है सबके मोस्टली वो सेम क्वेश्चन ही पूछते हैं एक तो क्वेश्चन ही होते जो अलग है अदरवाइज मैं वहीं से पढ़ रही हूँ फिलहाल तो Okay. Okay.
Very good, Anju. Very good. I guess not everyone is aware that Anju and Pinky are sisters. Yeah, they're cousin sisters. Yeah. Where is my meeting? I can't see you guys. But we can see you. Yes, it's here. Okay, I made some like points so that I can tell you. Okay. And good. I think. मैं अगर मतलब मैं जो बता रही हूँ अगर तुम मतलब उनके हिसाब से प्रिपेयर करोगे तो सही रहेगा वो मतलब कोई ज्यादा भड़क लेने वाली जरूरत नहीं है गुड पॉइंट हाँ मतलब जस्ट बी कॉन्फिडेंट लाइक जस्ट मेक ए पॉजिटिव एटीट्यूड जस्ट तुम जा रहे हो कि तुम्हारे पास सब कुछ है कि तुमने यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल गया है तुम्हें सब कुछ मिल रहा है तुम्हें स्टिपेंड मिल रही है लाइक तुम्हारा फुल ट्यूशन वेवर है तो मतलब मेन चीज यही होता है अगर तुम्हारे पास ये सब है तो तुम्हारे वीजा रिजेक्शन के कोई चांस नहीं है मतलब 1% चांस है वो भी अगर तुम जो वो क्वेश्चन आंसर कर वो मतलब पूछ रहा है तुमसे उसका आंसर नहीं कर पाते हो अच्छे से ओके तो सबसे पहला पॉइंट मैंने बनाया कि टाइज टू योर होम कंट्री मतलब बात ये है कि उनका मेन मोटिव ये होता है तुमसे जानना कि तुम अपनी ग्रेजुएशन के बाद वहीं सेटल हो जाओगे यूएस में या तुम वापिस आओगे तो कुछ भी पूछे कैसा भी अगर इससे क्वेश्चन रिलेटेड है तो तुम्हें यही शो करना है कि तुम अपनी होम कंट्री में वापिस आओगे मतलब इस हिसाब से अपने क्वेश्चंस प्रिपेयर करना कि मतलब कि मेरे को अपनी जॉब भी तुम जैसे कोई कंपनीज के नाम याद कर सकते हो कि मैं इस फील्ड में अगर मेरी पीएचडी होगी तो मैं यहाँ के वापस आऊंगा तो मुझे ये जॉब मिल सकती है मेरे लिए ये अपॉर्चुनिटी अच्छी है तो उनको हमेशा यही शो करना है कि मतलब तुम मतलब वापस आओगे यहाँ पे अपनी होम कंट्री में एंड नेक्स्ट है अपनी इंग्लिश मतलब इंग्लिश ये है जस्ट ट्राई टू स्पीक क्लियरली मतलब जो भी बोल रहे हो ऐसा नहीं है कि भारी भरकम वर्ड यूज करने की जरूरत नहीं है मतलब जो भी उनको समझाना है ना बस अच्छे से क्लियरली बोल के समझाना दैट्स इट और मतलब उनको सिर्फ समझ में आना चाहिए कि तुम क्या बोल रहे हो और जो वो आंसर मतलब सुनना चाहते हैं दैट्स इट उसके बाद है बी कंसाइज मतलब अपने टू द पॉइंट पे रहना ये नहीं है कि अगर वो तुमसे कुछ पूछ रहा है तुम कुछ भी बोलने जा रहे हो मतलब अपने आंसर को जितना शॉर्ट हो सके उतना शॉर्ट रखना ज्यादा बड़ा चढ़ा के मतलब बोलने की जरूरत नहीं है बस जो भी वो पूछे बस उसका आंसर करो और दैट्स इट ओके उसके बाद सबसे मेन तो यही है मेन क्वेश्चन ये होता है कि इसी यूनिवर्सिटी में क्यों जा रहे हो व्हाई दिस यूनिवर्सिटी व्हाई यूएस व्हाई नॉट इन इंडिया और हाँ मतलब यही सब मेन क्वेश्चन है तो तुम्हारा मेन काम यही है तुम अपने यूनिवर्सिटी वेबसाइट पे जाओ अपना प्रोग्राम देखो कि मतलब तुम ये फिगर आउट कर लोगे कि तुम कोई एक अपने यूनिवर्सिटी की स्पेशलाइजेशन देखना कि मेरी यूनिवर्सिटी में ये स्पेशल हो रहा है मेरे फील्ड में तो तुम वो पॉइंट बोल सकते हो कि मैं इसी यूनिवर्सिटी में क्यों जा रहा हूँ क्योंकि भाई मेरी यूनिवर्सिटी में ये सब चीज हो रहा है मुझे जो इसी यूनिवर्सिटी में मिल रहा है और इसलिए मैं इस यूनिवर्सिटी में जाना चाहता हूँ मतलब ऐसे तुम्हें रिसर्च करनी पड़ेगी काफी सारी मतलब यूनिवर्सिटी का जो भी प्रोफाइल है तुम्हारे प्रोग्राम का वो अच्छे से पढ़ना मान लो तुम्हारा किसी चीज में इंटरेस्ट है उस प्रोफेसर की प्रोफाइल पढ़ लेना उनको बोलना कि ये प्रोफेसर इस चीज में काम कर रहा है और मतलब अगर वो तुमसे पूछे तो कि मैं इसके साथ काम करने में काफी इंटरेस्टेड हूँ मतलब तुम ऐसा कुछ बोल सकते हो और क्या है मतलब हम उनका मेन मोटिव ये भी है मतलब ये शो करने की कोशिश करना कि यूएस में स्टडी की तुम्हारे लिए कैसे बेनिफिट करेगी जब तुम वापस होम कंट्री में अपनी बैक होम कंट्री में आओगे तो मतलब मेन मोटिव यही शो करना है मतलब हर पॉइंट पे कि तुम हम वापस आएंगे हम वहां नहीं रहेंगे वी नो ऑल दैट वी आर नॉट गोना कम बैक बट लाइक योर मेन मोटिव इज टू शो देम दैट वी आर गोइंग टू कम बैक एंड लाइक वी आर जस्ट गोइंग देयर टू स्टडी एंड द लास्ट है मतलब और क्या बोल सकते हैं हम मतलब मेरे दिमाग में अभी एक पॉइंट चल रहा था मतलब हाँ वो तुमसे मेरे को लग रहा है वो ये क्वेश्चन हर किसी से पूछता है कि हाउ मेनी यूनिवर्सिटीज हैव यू अप्लाइड तो मतलब इस बात के लिए मतलब व्यू ही रहना जो भी है तुम अपना मतलब बताना कि मैंने इन यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया है
उसके आंसर में मतलब इस बार मेरे को लग रहा है बच्चों को जैसे उन्होंने 9-10 जगह अप्लाई किया तो बहुत कम ही वो मिले हैं चांस। तो तुम मतलब बोल सकते हो कि मेरा जो मतलब मेरा जो फील्ड है मैंने जो किया है कि शायद मेरा इसी यूनिवर्सिटीज में फील हो रहा है जिन यूनिवर्सिटी में मेरे को ऑफर मिला है ताकि मैं उनके लिए शायद फिट नहीं हो रहा तो इसीलिए मेरे को इन दो यूनिवर्सिटीज में से ऑफर मिला है। मतलब ऐसा डरने की जरूरत नहीं है कुछ भी। मतलब जो भी सच्ची मतलब मैंने एक इंटरव्यू देखा था मेरे टाइम पे तो एक लड़के ने बोला था कि दे आर ऑल्सो ह्यूमंस, तो मतलब सही बात है कि वो ह्यूमन ही है, वो मतलब कोई डरावने आदमी नहीं है और काफी अच्छे हैं वो, मतलब बढ़िया से जो भी मतलब सही से बात करते हैं। अगर दो चार ही क्वेश्चन पूछेंगे मेन तुम्हारे प्रोग्राम से रिलेटेड कि तुम्हारी स्पेशलाइजेशन क्या होगी, कई बार तुम ऐसे बोल सकती हो कि तुम जैसे वो बोलते हैं कि केमिस्ट्री में है तुम्हारी PhD, ठीक है तुम्हारा ये मेजर हो गया तो तुम्हारी स्पेशलाइजेशन क्या होगी, वो सिर्फ तुमसे ये जानना चाहते हैं कि तुम्हें तुम्हारा जो प्रोग्राम है उसका तुम्हें सब पता है या तुम जस्ट वहां पे इमिग्रेशन के लिए जा रहे हो। तो उनका मेन मोटिव यही है। तो अपने जो भी तुम्हारा प्रोग्राम है जो भी तुम स्पेशलाइजेशन करने वाले हो या तुम वो ना भी करो उनको कोई मतलब नहीं है, बस एक बार के लिए एक पॉइंट तैयार कर लेना कि मेरी ये स्पेशलाइजेशन होगी यहाँ जाके और मैं इसमें काम करूंगा, मैंने प्रोफेसर से भी बात की है चाहे ना की हो कोई फर्क नहीं पड़ता और कि वो कोई हिस्ट्री तो निकालने वाला है नहीं कि मैंने प्रोफेसर से भी बात की है ये प्रोफेसर है मेरी इससे मतलब मैं इनके अंडर काम करूंगा मेरी मतलब इनके रिसर्च में मैं काफी इंटरेस्टेड हूँ। तो ये सारी और मतलब मेरे को लग रहा है होप्सो कि तुम सबको मिल जाएगा वीजा और लेकिन बाई चांस होप्सो अगर एनी केस ऐसा हो कि तुम्हें रिफ्यूजल है तो मतलब इन लास्ट में भी तुम्हें एक पॉजिटिव एटीट्यूड शो करना और उनसे पूछना है कि व्हाट द रीजन ऑफ माई लाइक वीजा डिनाइंग दैट यू डिनाइड माई वीजा, व्हाट्स द रीजन बिहाइंड दिस, जस्ट गिव मी सम लाइक लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स दैट आई नीड टू लाइक कि मेरे को ये मतलब ऐसे डॉक्यूमेंट्स बताओ कि ताकि मैं इस वीजा डिनाइल को रिकवर कर सकूं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि तुम एक ही बार वीजा इंटरव्यू दे सकते हो, तुम जितनी बार दे सकते हो जब भी जैसे भी है लेकिन और ऐसे मैंने ऐसे भी इंटरव्यू देखे हैं जिनका पहली बार में रिजेक्ट हो गया और दूसरी बार में एक्सेप्ट हो गया, मतलब ऐसा भी नहीं है। तो मतलब बस उनसे ये जानना कि आखिर में भी अगर बाय चांस ऐसा कुछ सिचुएशन होती है तो कि भाई मतलब मेरा रीजन क्या है कि मैं किस बेस पे, वो मे बी वो तुम्हें बता देंगे कि अच्छे लोग हैं मतलब बड़े इतना तो मैं कह रही हूँ तो वो बताएंगे। और मतलब पिंकी की बात से मुझे याद आ रहा है कि बहुत फेमस माइक्रोन टेक्नोलॉजी के तो बड़ी कंपनी है सेमीकंडक्टर की सीईओ सीटीओ को फाउंडर जो हम लोग यूएसबी यूज करते हैं आई डोंट रिमेम्बर द नेम ऑफ द आई थिंक उस कंपनी के फाउंडर थे नाउ ही इज माइक्रोन टेक्नोलॉजी को सीईओ है संजय मल्होत्रा, उनका हिज वीजा डिनाइल लाइक 10 times सो ऐसा भी होता है। नाउ यू सी finally yes. get into his program now he's like big boss in semiconductor technology so ye achhi baat hai stay positive and eventually dekhi do cheeze hoti hai ek science field hai engineering field hai sciences mein visa denying rate is very very less as compared yes. to engineering field so do cheeze hai okay aur aapka fully funded hai so very less likely ki deny ho ये तरीका है इन जनरल या पिंकी गो अहेड। हाँ मतलब जैसे मैं क्या बोलने वाली थी मतलब ये मत सोच के चलना कि पहले ही मेरा डिनाई होगा, मतलब ये सोच के चलो मतलब मेरे को भी जब मैं वीजा देने गई थी तो मेरे को भी यहाँ से यही बोला गया था कि मतलब बिल्कुल 1% से भी लेस चांस है कि तुम्हारा वीजा रिजेक्ट होगा क्योंकि तुम PhD के लिए आ रहे हो, अपने तुम्हारे पास फंडिंग है, तुम्हारे कोई ज्यादा वो नहीं है और तो मुझे लग रहा है कि मतलब सबको एडमिशन मिला है तो सारे ही लक्की है, मैं तो यही कहूंगी। तो मतलब मैं गई थी वहां पे, मेरे से जैसे पहला क्वेश्चन तो वो यही करता है कि I-20 पास मी योर I-20 एंड पासपोर्ट,
और मेरे से कोई उसने दूसरा डॉक्यूमेंट भी नहीं मांगा, वैसे मैं लेके गई थी सारे के सारे जो भी है, मेरे को लगता 8-10 डॉक्यूमेंट्स हैं जो नेसेसरी है वहां पे लेके जाना। और उनकी लिस्ट मैंने अंजू को तो भेजी थी क्या क्या अगर तुम्हारे पास नहीं है तो तुम उसे उसे ले लेना। और मतलब फिर उसका पहला क्वेश्चन था कि व्हेन डिड यू पास योर मास्टर्स, तो मतलब ठीक है मेरे को लग रहा सबने पास किए हुए, मतलब मेरे को तो 2 साल हो गए थे तो बाकियों का भी होगा, मतलब बस ठीक है उनके उनको ना एक सॉलिड रीजन देना, जैसे मैंने रीजन दिया था कि मैं क्या पूछा उन्होंने, व्हेन डिड यू पास योर मास्टर्स डिग्री। ओके, तो मतलब मैंने उनको बोला था कि मतलब मेरी मास्टर्स 2018 मई में हो गई थी, उसके बाद मतलब मैंने कि मैंने 1 साल के लिए मतलब टोफेल की तैयारी की है और जीआरई की तैयारी की है, बहुत लंबा समय है। तो उन्होंने बोला कि जीआरई का स्कोर कहाँ है, तो मैंने बोला कि जीआरई वेव कर दिया गया तो मुझे देने की जरूरत नहीं पड़ी। That's a good point. Okay. हाँ, तो उनको पता है कि उनको ये चीज पता है कि हमारी नेटिव लैंग्वेज इंग्लिश नहीं है और हमें टाइम देना पड़ता है इस चीज को सीखने में, कम से कम 1 साल कोई बड़ी बात नहीं है अगर तुम बोलोगे तो। Okay, फिर उसके बाद मतलब मैंने बोला था कि मेरे को एडमिशन मिल गया था 2020 में, वो मैं कोविड की वजह से यहाँ रुकी हुई हूँ, तुम मतलब अपना कोई भी सॉलिड रीजन ढूंढ लेना, मतलब बच्चे ये है मेरी यूनिवर्सिटी में एक लड़का आया है अभी, उसके बड़े बड़े बच्चे हैं, उसको 10-12 साल हो गए पीएचडी किए हुए, तो मतलब बस एक अपना रीजन ढूंढ लेना कि मैंने ये किया था, जैसे पीएचडी क्यों हुए के मास्टर्स क्यों, मास्टर्स दैट्स इट। ओके ओके, हाँ तो जैसे सोनम के पास रीजन है मतलब कि मतलब रीजन कुछ भी है हो जाएगा सबके पास, कि मैं जॉब कर रही थी और मेरे को बाद में ऐसा हुआ कि मैं जॉब करते हुए मेरे को पता चला कि मतलब मुझे और भी सीखना है और मुझे इस फील्ड में सीखना है, तो ये मतलब ऐसे आगे इलेबोरेट करके बोल सकती है इसको, जो भी गैप जो गैप ईयर है तो जस्टिफाई इन अ सॉलिड वे, आई थिंक यस जस्टिफाई इन अ सॉलिड वे, दैट्स यस। ओके, तुम्हारा और क्या क्वेश्चन था, और मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन था उसका हाउ मेनी यूनिवर्सिटीज यू हैव यू अप्लाइड सो और एंड हाउ मेनी रिजेक्शन हाउ मेनी एक्सेप्टेंस, तो वही कह रही हूँ ना मैं तो बहुत लकी थी, 3 में अप्लाई किया था, 3 में ही एक्सेप्टेंस था तो फिर वो हो गया था। उसके बाद उनका थर्ड क्वेश्चन था हु इज गोइंग टू स्पॉन्सर यू, और फिर मैंने यही बोला था कि दैट आई डोंट नीड एनी स्पॉन्सर बिकॉज आई हैव माई स्टिपेंड ऑफर्ड बाई माई यूनिवर्सिटी and I have tuition waiver so I don't need anyone to sponsor me, तो मतलब बस ये बात, और ये question तो मतलब ये answer तो सबके पास है same answer, yep yep yep। और मतलब मैं लकी थी, वही कह रही हूँ, जैसे मेरी फ्रेंड्स थी 2 और उन्होंने जो इंटरव्यू दिया था उनसे थोड़ा सा क्वेश्चन उन्होंने पूछे थे कि जैसे पीएचडी में जा रही हो किस पीएचडी में जा रही हो, तो पिंकी लेट मी आपके पास इतने ही क्वेश्चन थे जो पूछे गए मेरा, दैट्स इट। सो देन व्हाट ही सेड, आई वाज सो लकी एट दैट टाइम, ओके ओके, देन ही सेड लाइक ओके आई एम गोइंग टू अप्रूव योर वीजा एंड यू कैन गेट योर वीजा आफ्टर अ वीक, ओके आफ्टर, नाउ यू कैन टॉक अबाउट आई थिंक अदर एंड आई लाइक आई वाज लाइक थैंक यू सर यू मेड माय डे। अभी यू आर शेयरिंग अदर क्वेश्चंस, यस एंड लाइक अभी जैसे मतलब एक लड़की और है आशिमा जिन्होंने सर के साथ ही किया है सब, मतलब जैसे मेरे साथ ही आई थी वो सर के अंडर में उन्होंने यहाँ पे किया, उसके जो क्वेश्चंस थे वो मतलब कुछ इससे रिलेटेड थे कि, और अच्छा उन्होंने आपसे पहले दिया था कि आपके बाद, मेरे बाद दिया था सर, अच्छा मेरे, ओके ओके, हाँ हाँ, तो फिर उनका जैसे उनको उनसे उनके कोर्स में इलेबोरेट करके पूछ रहे थे वो कि जैसे तुम्हारा केमिस्ट्री मेजर है तुम्हारी स्पेशलाइजेशन क्या होगी इस चीज में, अगर तुम पीएचडी करोगे तो तुम्हें क्या जॉब मिलेगी, मतलब ऐसे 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 उनसे क्वेश्चन पूछे थे उनसे, बस वही बात है ना, वो अच्छे से पढ़ के गई थी वो सारा भी जो उसका कोर्स वर्क से रिलेटेड जो भी यूनिवर्सिटी वेबसाइट पे लिखा होता है जो भी रिसर्च उसको करनी है, तो मतलब बस अच्छे से आंसर करना, तो मतलब और क्वेश्चन यही मिलेंगे 10-15 क्वेश्चन है, वाई यूएस वाई नो, यस और मतलब ये भी पूछ लेते हैं व्हाई यूएस व्हाई नॉट हियर इन इंडिया, तो मतलब इसका आंसर भी ऐसे यूट्यूब पे ऐसे ही देखा था मैंने, तो मिल जाता है कि मतलब ऐसे वैसे कि मतलब कि यूएस का मतलब वैसे इनका स्टडी स्ट्रक्चर काफी अच्छा है, वर्ल्ड में नंबर 1 है समथिंग, कुछ ऐसा तुम्हें मिल जाएगा यूट्यूब से,
तो मैं मतलब मोस्टली क्वेश्चन इसी से रिलेटेड घूमेंगे कि व्हाई दिस दैट, व्हाई दिस यूनिवर्सिटी, व्हाई आर यू गोइंग टू दिस यूनिवर्सिटी, मतलब जैसे दो जगह सिलेक्शन हुआ है तुम्हारा, अब जैसे अंजू का पता है मेरे को, सोनम का भी पता है मेरे को दो जगह का, और वोरो का नहीं पता मेरे को कि इसी यूनिवर्सिटी में क्यों जा रहे हो, दूसरी क्यों नहीं चूज की, तो मतलब ऐसा ऐसा है, तो तुम्हारे पास रीजन तो होगा ही कि मेरे को हाँ इस यूनिवर्सिटी में मेरे को इस प्रोफेसर की रिसर्च अच्छी लगी है, तो मतलब ये ज्यादा अच्छा कर रहा है, तो ऐसा ऐसा कुछ मतलब मतलब बिल्कुल लाइटली लेने का, मतलब ऐसा नहीं है कि थोड़ी सी मतलब स्ट्रेस मत लेके चलना, बस एंजॉय करिए उस प्रोसेस को। हाउ अबाउट यदि मैं पूछूं, मेरे पास कुछ क्वेश्चंस थे कि मतलब क्या पहन के गई थी आप बीइंग अ सेम क्वेश्चन, मैं अभी यही पूछने वाली थी क्योंकि मैंने सर देखा है सर टेलीग्राम पे दो तीन बंदों का सर उन्होंने रिजेक्ट कर दिया क्योंकि उन्होंने अच्छी आउटफिट नहीं पहनी हुई थी सर। तो क्या मेजर था उनका? मेजर सर वो केमिस्ट्री के स्टूडेंट थे सर, इवन उनको वो जो लेटर अभी अभिषेक को मिला है सर जो TAL वाला सर, उनको वो सेम वाला उनको दिया है सर साथ कि आपको ये डॉक्यूमेंट एडिशनल सबमिट करवाने हैं सर। ओके ओके ओके। समटाइम्स या इट्स वेरी समटाइम्स इट्स वेरी रैंडम डिपेंडिंग ऑन द ऑफिसर्स, ये मेरा एक्सपीरियंस है, किसी को देते हैं किसी को वेट करा के एक महीने बाद देंगे, सो द प्रोसेस आई थिंक गोस लाइक, मतलब मुझे नहीं लगता ड्रेसेस बनाने की बात नहीं होती। तो आपने क्या पहना था बताइए? अच्छा मैंने अंजू के पास पिक शेयर की थी तो मतलब मेरी कुछ नहीं थी, मेरी एक डेनिम की जैकेट जैसे होती है ना, मतलब जैसे नीचे एक टी शर्ट थी मेरी और ऊपर जैसे जैकेट टाइप थोड़ा सा प्रोफेशनल सी तो लगी रही थी मतलब। तो आपका था कब था इंटरव्यू? विंटर था, मेरा था सर 9th अक्टूबर। अच्छा विंटर था, अक्टूबर थोड़ा सा ठंडी थी। ओके हाँ, तो मतलब नहीं नहीं मतलब वो तो चल जाएगा एक घंटे के लिए पहनना, अंदर एसी वगैरह चल रहे होंगे तो मतलब आराम से अपने पहन के बैठना और क्या कहते हैं जनरली मतलब फॉर्मल पहनना चाहिए, लड़का है तो फॉर्मल ट्राउजर और शर्ट, लड़कियां इंडियन है तो अप टू देम, बट सलवार कुर्ता है, मैरिड है तो आई थिंक साड़ी ये सब भी सब अच्छे से आता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। मैंने बहुत सारे लड़के ऐसे भी देखे हैं जिसने बोला है कि भाई मैं शर्ट बिल्कुल टी शर्ट डाल के गया था, मेरा अप्रूवल हुआ है। हाँ, या, doesn't matter. Yeah, तो मतलब जैसे जैसे लड़कियां भी जैसे जो नॉर्मल कपड़े पहनती है वो भी पहन के जाओ तो कोई अब मैटर नहीं करता, पर फिर भी मैं तो यही कहूंगी कि क्यों चांस लेना है कि क्या पता ऑफिसर ऐसा देखे कि इंटरव्यू के लिए आए हैं, तो थोड़ी सी मतलब ऐसे कर लेना कि थोड़ी ऐसी कोई जैकेट टाइप हो तो मतलब ऐसे थोड़ी पतली जैकेट तो थोड़ा लगेगा ना कि ऊपर मतलब ऐसे थोड़ी जैकेट फॉर्मल सा लुक आ रहा है कि थोड़ा मतलब इंटरव्यू वाला थोड़ा लुक आ रहा है, दैट्स इट, मतलब नीचे अपने कोई टी-शर्ट वगैरह डाल के ऊपर बस वो। ओके ओके, सो या आई थिंक प्रिपेयर अ गुड फाइल, सबसे पहली चीज ये है, सारे डॉक्यूमेंट अरेंज करना हैंडी रहे हो, येलो स्टिकर नहीं होता उस पर लिख लेना ऊपर से, जैसे मैं करता हूँ कि ये यदि I-20 है तो ये फटाक से निकाल दिया, ये SOP है तो ये निकाल दिया, ये ट्रांसक्रिप्ट है तो ये निकाल दिया, बी कीप डॉक्यूमेंट्स हैंडी इन अ नाइस काइंड ऑफ फाइल। ओके, और सब लोग अपना अपना SOP पढ़ के जाएं, जैसे पिंकी बता रही थी। हाँ, गो अहेड आस्क। जो फाइल्स का व्हाट आई रेड ऑन टेलीग्राम से तो उसमें कुछ ऐसा भी है कि दैट वी कैन नॉट टेक अ ब्लैक फोल्डर जिसमें हम सारी डॉक्यूमेंट्स वैसे जनरली रखते हैं, इट हैज टू बी ट्रांसपेरेंट और समथिंग। Yeah, it's a good idea. I don't know exactly, but यदि मैं होता तो transparent एक file रखता और उसमें documents रखता। इतना आसान कर सकें चीजें आप, उतना आसान करिए। मतलब मैंने भी ऐसे किया था, जैसे एक फाइल थी जो ट्रांसपेरेंट थी ऐसे कुछ, और मैंने जो मतलब जो स्टिकर से होते हैं ऐसे वो चिपक जाते हैं थोड़े थोड़े अपने नोट्स वगैरह के लिए, हाँ मैंने हर पेज के ऊपर ऐसे लगा लिया था, ऐसे जैसे उस पर लिख लिया था कि जैसे फटाक से वो मेरे को बोले कि I-20 चाहिए, I-20 तो सबसे मेन है, सबसे फ्रंट पे ही रखना वो तो, और उसके बाद जो हाँ पासपोर्ट तो हाथ में ही रहेगा और उसके बाद मतलब आगे जो भी उस पर लिखना कि फटाक से अगर वो बोले तो उसको थोड़ी दिक्कत ना हो कि इतना टाइम लगा रहा है, क्योंकि अब कोविड में मैंने ये पढ़ा था कि टाइम बहुत वो कम ले रहे हैं, तो तुम्हारा मैक्सिमम 2 मिनट लेंगे, ज्यादा नहीं लेंगे, तो बस 2 मिनट में ही हो जाएगा सब कुछ। ऑलराइट, और कोई क्वेश्चन है मतलब अंजू, सोनाली, सोनम, आस्क क्वेश्चंस, हिमानी,
no questions. Main, like how in about... my case personally, ye tha ki like I have done B.Ed in between, then a job, then masters. So, beech mein, can they ask a question about it? Like, why in between you left the job and then came to masters? And again, you were having a gap like for all about a year. And then PhD. So, you can defend it. मतलब B.Ed का क्यों B.Ed किया और इसका रीजन जैसे हम लोगों ने एसओपी में दिया सिमिलर रीजन है राइट यू वांट टू एक्सप्लोर लाइक हायर एजुकेशन एंड मास्टर्स चाहिए इन अ वे इट्स अ सॉलिड फाउंडेशन एंड गोइंग टुवर्ड्स योर रिसर्च हायर रिसर्च डिग्री ये चीज होती गो थ्रू एसओपी वेरी इंपॉर्टेंटली दैट रिमेन्स की और एसओपी की कॉपी भी लेके जाइएगा सक्सेसफुल यूनिवर्सिटी है आपकी इम्पॉर्टेंट पार्ट और यूनिवर्सिटी के बारे में पढ़ लीजिए हैं और शायद उस यूनिवर्सिटी का कोई एलुमनाई होगा जो फेमस फिगर हो आज हैं उसके बारे में भी जानना चाहिए लोकेलिटी जाननी चाहिए कि वो यूनिवर्सिटी कहाँ है आसपास क्या लोकेशन है कॉमन सेंस काइंड ऑफ थिंग्स एंड इट्स वेरी हैपनिंग एंड दे वॉन्ट यू टू गिव वीजा और ये दिस ऑल इकोनॉमी बेस्ड थिंग्स है और ये उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ज्यादा सिलेक्शन एंड लेस रिजेक्शन हम लोग गए थे तो मतलब वी ऑल गेट लाइक ऑल सिलेक्शन तो नो रिजेक्शन एट ऑल तो ये चीज है और टॉप ऑफ इट एंजॉय द अपॉर्चुनिटी ओके दैट रिमेन्स द की स्माइल करिए जो जो चीज मैं बार बार बोलता हूँ जिसपे वो करिए जिस पर आपका कंट्रोल हो एंजॉय इट ओके जिस पर आपका कंट्रोल नहीं उसमें कुछ कर नहीं सकता इसलिए गीता में कहा गया कर्म की कर्म करिए फल की चिंता मत करिए हालांकि हम लोग सब फल की करते हैं कर्म कम करते हैं बट वो स्टेज आपकी पार हो चुकी है राइट यू आर इन वेरी गुड शेप एंड पोजीशन जस्ट नॉकिंग डोर वेल एंड दिस इज द वे इट इज क्यों पिंकी मैंने सही कहा यस सर बिल्कुल सही कह रहे हैं हाँ मतलब जो सर बोल रहे हैं ना कि जो जो जहाँ पे तुम्हारी यूनिवर्सिटीज है उसके बारे में मेरा मैंने बहुत अच्छे से क्वेश्चन तैयार किया था कि एक क्वेश्चन था कि मतलब टेल मी अबाउट द सिटी वेयर आर यू गोइंग तो तुम उस पे अच्छा क्वेश्चन तैयार कर सकते हो मतलब वहां का वेदर पढ़ लेना कि ताकि उनको ये लगे कि ये बंदा सच में इंटरेस्टेड है पढ़ने में इसने सारे रिसर्च कर yes. सब मतलब यू आर इनटू इट यू गॉट टू नो थिंग्स बैकग्राउंड जहां जा रहे हो योर क्यूरियस माइंड शो देम द क्यूरियोसिटी दैट्स द वर्ड इज मतलब मैं देखूंगी अगर मेरे पास लिस्ट है तो क्वेश्चंस की क्योंकि मैंने शायद ऑलमोस्ट हर जगह से सारे कवर कर लिए थे जितने भी क्वेश्चंस थे सो यू प्रिपेयर्ड द लिस्ट सर थी मेरे पास वो मैं ढूंढने की भी कोशिश कर रही थी तो अगर मेरे को मिलेगी तो मैं सेंड करती हूँ तुम्हारे पास ठीक है या फिर देन आई कैन शेयर विद दैट और मतलब शायद आंसर्स भी थे तो तुम्हें आइडिया हो जाएगा कि किस मतलब कैसे तुम्हें तैयार करने हैं अपने आंसर्स So also, do we need to take the acceptance or rejection letters to baki universities se bhi? I don't think so. They only bring the acceptance letter. Accept, yes, true. Yes. क्योंकि ताकि वो तुम्हें बोल लें कि कितने acceptance थे तुम दिखा सको कि वो कई बार मतलब मैं लेके गई थी दोनों मतलब. अच्छा लेके गई थी आप? Okay. हाँ जी सर तीनों. You know. तीनों. तो लेके गई थी मैं हाँ nice. तो हिमानी के केस में यू कैन टेक बोथ UNL एज वेल एज आयोवा ओके अंजू टू ओके एंड सोनाली आई थिंक ओनली वन एंड आई थिंक सोनम आल्सो बोथ बढ़िया बढ़िया वेरी नाइस कॉलेज में बिजी लग रही है वन मोर थिंग अभिषेक से अभी रिसेंटली डिस्कशन हुआ था तो उनसे रिसर्च पेपर और सीडी भी मांगा गया था yeah, तो ये मैं कहना चाह रहा हूँ क्या क्लॉज है उनका जिसमें जिस उन्होंने होल्ड कर रखा है मटेरियल साइंस सर वो मटेरियल साइंस से है सर नहीं तो मैं कह रहा हूँ जो अभिषेक का केस है ना जो डॉक्यूमेंट्स उसको बाद में सबमिट करने पड़ रहे हैं मैं चाहता हूँ सारे स्टूडेंट पहले से उसको लिख के जाए यदि मान लो वर्स्ट केस में जरूरत पड़ती है तो उधरी दे दो कि लीजिए सर या ओके तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हैं सर उसमें उनका उनसे मांगा था कि आप पहले तो अपना रिसर्च पेपर दीजिए जिसमें आपने काम किया हुआ है तो उनके पास वो नहीं था देन उन्होंने उनका सीवी मांगा था
तो उनके पास सीवी okay. नहीं था एंड थर्ड उन्होंने उसका एक्सपीरियंस लेटर मांगा था ऑफ जॉब तो okay, उनके पास okay. वो भी नहीं था उस टाइम एक्चुअली उनको okay. वो फिर वही कह रहे थे कि ही वाज लाइक शॉर्ट ऑफ टाइम ट्रैवल एंड एवरीथिंग बट एनीवेज एंड आल्सो आई थिंक रेफरेंसेस तो ये जो चार चीज बताई है इंक्लूडिंग व्हाट आई सेड सब लोग इसको बना के जाएं इंक्लूडिंग स्टेटमेंट ऑफ पर्पस ओके इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जिसका रिसर्च एक्सपीरियंस है वो रिसर्च एक्सपीरियंस लिख के जाए जिसके पास डॉक्यूमेंटेड पेपर है वो पेपर लेके जाए राइट स्टेटमेंट ऑफ पर्पस हो गया आपका सीवी हो गया जिसके पास जॉब एक्सपीरियंस है वो एक्सपीरियंस लेटर लेके जाए ओके Yes. Although I have also made pura ek list I'll share on WhatsApp apne group pe. Good. Yeah, you can do that. Yeah. That's good. Yep. To kitne baj gaye Pinky aapke yahan? Midnight. Sawa raat ke 2:17 ho gaye. Acha 2:17 hai. Theek hai, it's okay. Tomorrow is Sunday anyways. Kal Sunday hai matlab koi baat nahi mujhe to late hona hai. और कोई क्वेश्चन है किसी के पास में या पिंकी और कुछ शेयर करना चाहती है और तो मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि बहुत मजे आएंगे यहाँ आओगे तो मैं वेट कर रही हूँ ताकि मेरे पास ये हो अच्छा वहां भी जा सकती हूँ वहां हिमानी रहती है वहां सोनम रहती है वहां सोनाली मतलब सच में यही कह रही हूँ मैं तो थोड़ा एक्सप्लोर भी करना चाहिए ना कि जहाँ अपने फ्रेंड्स है उनके पास घूमने भी जाना चाहिए कि कहाँ क्या है मतलब देखने के लिए seven states of US seven or eight states mm-hmm. yeah. so matlab so itni states mein ghumne ka mauka yeah, then you guys can go roam around rehne ki vyavastha ho jayegi aur ghum lo aaram se ha matlab main dikkat ye hai rehne ka hone chahiye kisi ke paas fir ab ye ho jayega ki tum aa rahe ho koi baat nahi wo milenge so also there so you can come there anytime thank you acha yes yes koi Himani, Anju, and I think Sonali is from Punjab. Anju, Haryana, sir. Haryana. I think Sonam is also from Haryana, right? Yes, sir. The majority log Haryana ke log. Shekhar is from I think Uttar Pradesh and Abhishek Uttar Pradesh. Neha also from Haryana. Hmm. Neha is also from. Do mucha denge sir, wahan. बिल्कुल सो नाइस टू सी यू ऑल यस मतलब जैसे अभी समर चल रहा है जैसे मेन ये होता है कि समर में अगर तुम जाओ तो घूम सकते हो तुम्हारे पे डिपेंड करता है अगर रिसर्च करनी है तो रिसर्च भी कर सकते हो तो लेकिन समर में ये है थोड़ी बहुत छुट्टियां दे देते हैं ये 15-20 दिन के तो समर ही मेरे को ऐसे लगता है कि अच्छा टाइम होता है घूमने के लिए हर जगह मैं तो वेट कर रही हूं पिंकी यू शेयर योर फर्स्ट सेमेस्टर एक्सपीरियंस एग्जाम वगैरह क्या था हां मतलब मेरे को एक वीडियो बनानी है मैं सर को वो कर रही हूं एक तो कैसा रहा सब मतलब मेनली यही है जैसे कि मैंने यहाँ पे मतलब ये होगा तुम आओगे ना तो तुम्हें कोई मतलब एक साल तक तो कोई फोर्स नहीं करेगा कि तुम्हें अपने एडवाइजर को चूज करना है कि तुम्हें रिसर्च स्टार्ट करनी है तो मतलब क्योंकि यहाँ पे कोर्स वर्क थोड़ा ज्यादा होता है अपने कंपैरिजन में अपने शायद इंडिया में क्या होता है सिर्फ चार एग्जाम होते हैं बात खत्म यहाँ पे मतलब उन चारों के जैसे मेन तो ये होते हैं ईएनएम होता है मैथमेटिकल और वो क्लासिकल और क्वांटम तो उनके मतलब ऐसे बना रखे इन्होंने जैसे कि छोटे लेवल का कोर्स है ये बड़े लेवल का क्वांटम कोर्स है हाँ मतलब तो वो सब मिला के हमें शायद 24 से हर यूनिवर्सिटी का ये 27 क्रेडिट आवर्स पूरे करने होते हैं मतलब क्रेडिट आवर्स का मतलब ये होता है जैसे मैंने पिछले सेमेस्टर में 3 कोर्स ले रखे थे क्योंकि जो एक ग्रेड स्टूडेंट होता है मिनिमम उसको 9 आवर्स का तो मतलब क्लास लेना ही लेना होता है कि एक वीक में 9 घंटे क्लास लगेगी तो वो पूरा सेमेस्टर मेरा मतलब मैंने 9 क्रेडिट आवर पूरे कर दिए मेरे तो मतलब क्या क्या लिया था आपने मैंने क्वांटम लिया था और मैंने लिया था मैथमेटिक्स लिया था और मैंने लिया था क्लासिकल लिया था सबसे हार्ड क्लासिकल और हाउ वर यू फीलिंग आई मीन अपना आपका हिंदू कॉलेज सोनीपत ट्रांजिशनिंग टू यूएस हाउ कंफर्टेबल यू वर इन टेकिंग क्लासेस क्विजेस एग्जाम्स
क्लासेस इनकी कंफर्टेबल है काफी बोलूं तो, मतलब इनका जो स्केड्यूल है, क्योंकि हफ्ते में तुम ये लगाओ 9 घंटे क्लास लगानी होती है, हफ्ते में 9 घंटे क्लास लगाना कोई बड़ी बात नहीं है। मास्टर्स में हम, मैंने तो मतलब ये था हमारे तो हर रोज मतलब 9 से 5 बजे तक का स्केड्यूल होता था उनका, हर जगह यही होता है मुझे लग रहा मास्टर्स का तो। तो फिर ऐसा नहीं है मतलब तुम लगाओ 9 घंटे को, कौन सी बड़ी बात है हफ्ते में 9 घंटा, मुझे तो नहीं लगता कोई मतलब ऐसे आराम से निकाल लेते। लेकिन कोर्स वर्क जो था ये इनका मतलब थोड़ा सा अपने से, अपने क्या होता है मतलब मेरे को नहीं पता बाहर से किसी ने मास्टर्स किया है कि नहीं, हरियाणा में तो ये जो यूनिवर्सिटीज है ना उनका क्वेश्चन क्या होता है कि थ्योरेटिकल क्वेश्चन पेपर आता है कि जैसे तुमने ये पढ़ लिया कि जैसे जैसे कोई टॉपिक पढ़ लिया किसी सीधा वेरिएशनल प्रिंसिपल कोई भी, मेरे को यही ध्यान है क्लासिकल का और मुझे याद नहीं है कि मेरे मास्टर्स में आया था ये सेम का सेम वेरिएशनल प्रिंसिपल उठा के दे रखा था और मैंने खाई जो जो खतरनाक सब्जेक्ट है वो याद रह जाते हैं ना उसके बाद क्या था तो। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है जैसे वेरिएशनल प्रिंसिपल है सेम है, सब सब कुछ सेम है जो हमने मास्टर्स में पढ़ा है, लेकिन उसकी एप्लीकेशंस आ रही हैं, जैसे उसके न्यूमेरिकल्स आ रहे हैं और जो जैसे हमने नेट का एग्जाम शायद सबने ही दिया होगा मोस्ट ऑफ, तो उस टाइप के न्यूमेरिकल आते हैं थोड़े और मतलब ये है 4 ही क्वेश्चन देते हैं एग्जाम में हमारी यूनिवर्सिटी वाले तो 25 मार्क्स के, अगर 4 आते हैं तो ठीक है। मतलब एक शुरू शुरू में आई थी तो मेरे को ये डर था कि हरियाणा में तो 100 नंबर का क्वेश्चन और इतने सारे ऑफर मिलते थे, ये कर लो ये कर लो ये कर लो, ये अगर चारों में से अगर ना हुआ तो बस बात खत्म तो ये सबसे बड़ा डर था। लेकिन बाद में क्या हुआ मतलब प्रीवियस ईयर्स पढ़ते रहे कि ऐसे फिर लगा कि कर लोगे मैनेज, जब सबने ही मैनेज किया है तो तुम क्यों नहीं कर सकते भाई, वो भी इसी तरह यहाँ आए हैं तुम भी ऐसे ही आए हो। तो फिर जैसे यहाँ पे मेन बात ये है कि ये तुम्हें हर हफ्ते होमवर्क देंगे, सच्ची मतलब सारा हफ्ता होमवर्क करने में निकल जाएगा That's very true. मतलब हर जगह देते हैं, मतलब मैंने काफी जगह बात की है, मैं 2-3 स्टेट्स में तो मेरी फ्रेंड है, हर जगह मिल रहा है होमवर्क, मतलब कहीं मेरे को नहीं लग रहा कहीं तुम्हें रिलीफ मिलेगा इस चीज से। नहीं नहीं, होमवर्क इज फुल्ली इन स्पेक्ट्रम वाइज ईस्ट टू वेस्ट कोस्ट इज द सेम प्रोसेस, कहीं जाओ हाँ होमवर्क मिलेगा, हर हफ्ते 3 कोर्स लेने होंगे, हर जगह 9 ही घंटे लेने होते हैं एक सेमेस्टर में 3 कोर्सेज का होमवर्क मिलेंगे हर हफ्ते। तो वो अगर तुम होमवर्क अच्छे से करोगे ना तो मतलब मैं तो ये कह रही हूँ, मैं तो मतलब फाइनल्स में भी वो होमवर्क रिवाइज करके गई थी। फिर तुम्हें ये मतलब इनका बड़ा छोटा छोटा सेमेस्टर होता है, जल्दी से निपटा देते हैं 3-4 महीने में ही, 3-4 महीने में तो मेरे अप्रैल लास्ट में तो मेरे एग्जाम भी हो चुके थे और मेरी 11 जनवरी से क्लास शुरू हुई थी। तो तो फिर मतलब ये था कि अगर तुम होमवर्क अच्छे से करोगे ना तो तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आएगी, मतलब मुझे तो लगा, क्योंकि मेरे सब में अभी ये मत बोलना तारीफ करिए ए ग्रेड मिला है मुझे मतलब मेरे को 2 सब्जेक्ट्स में ए ग्रेड मिला और मेरे को क्लासिकल में बी ग्रेड मिला है, क्लासिकल में पूरी क्लास को बी ग्रेड मिला है। मतलब मोस्ट ऑफ ये है कि वो मैडम थोड़ी साइको है, मतलब मेन क्या होता है अगर तुम्हारी वो सच में साइको है सर, मतलब उसके अंडर में 12 बच्चे PhD छोड़ के जा चुके हैं, कोई कोई तो यूनिवर्सिटी ट्रांसफर करवा गया, मतलब इतनी खतरनाक मैडम है। और वैसे भी ध्यान रखो क्लासिकल मैकेनिक्स ऑलवेज टफ सब्जेक्ट में आता है। हाँ मतलब मैं क्या कह रही है सोनम, I'm teaching classical mechanics here. Oh my god. You're lucky. Yes, pass. Yeah, अच्छे से पास करेगी फिर। हाँ सही, मतलब इतना भी टफ नहीं है कुछ, मैं कह रही हूँ मैंने भी कर लिया तो हर कोई कर लेगा, बस प्रीवियस पेपर ध्यान रखना। मतलब वैसे तो क्या होता है कि जैसे अगर पूरी क्लास 100 में से 50 मार्क्स पे स्टैंड कर रही है ना तो वो करते हैं कि अगर 50 को हम फिर ए करके चलते हैं, क्योंकि हर पूरी क्लास में यही है, तो मोस्ट ऑफ सबके मार्क्स थे मेरे को ध्यान है अप्रोक्सीमेट 60 के अराउंड थे, क्योंकि 5 ही बच्चे थे हम, 5 ने उसका कोर्स ले रखा था, क्योंकि उस मैडम का कोर्स कोई नहीं लेता वैसे भी मतलब मेरे को सबने वार्न किया था कि इसका कोर्स मत लेना फिर भी मैंने पता नहीं क्या मती मारी थी कि मैं करूंगी भाई well, लेकिन आई थिंक क्लासिकल मैकेनिक्स इज नॉट मैंडेटरी। नो सर, मैंडेटरी है यहां पे, इसीलिए लेना पड़ेगा आपको।
लेकिन जो कोर्स मैंने लिया था वो मैंडेटरी नहीं है, पर यही था कि मैं बेसिक सब कुछ भूल चुकी हूँ थोड़ा सा, जैसे 2018 में एमएससी हुई थी तो मैं यही सोच रही थी कि थोड़ा सारा रिकैप हो जाएगा, और सही भी है मतलब इतनी कोई हो गया सब मैनेज। वैसे मैं तो सोच रही थी कि मेरे को सी डी ग्रेड मिलेगा, वो मेरे को भगवान की दया से डी मिल गया। तो मतलब मैं बस यही है कि जो मतलब 3-4 महीने में जितने भी होमवर्क देंगे उन पे ध्यान रखना बस, और फाइनल भी इनमें इनका ऐसे ही होता है कि फाइनल में जो भी होमवर्क तुम्हें मिलेंगे ना उसी में से कुछ ना कुछ इधर उधर करके दे देते हैं बस। तो अभी क्या कर रहे हैं आप, समर रिसर्च इज गोइंग ऑन? हाँ, अभी समर में क्या होता, समर में कोई क्लास नहीं होती, मतलब तुम लेना भी चाहते हो कि तुम सोच रहे हो कि मैं जल्दी कोर्स वर्क फिनिश करके अपनी पीएचडी जल्दी फिनिश कर दूं, लेकिन तुम नहीं ले सकते क्योंकि कोर्स कोई भी कोर्स देता ही नहीं कोई भी प्रोफेसर। तो समर में तुम क्या कर सकते हो, समर में जैसे 3 महीने फ्री है तो तुम 3 महीने जम के अपनी रिसर्च कर सकते हो। जैसे मैं अभी जा रही हूँ, मतलब मैं सुबह 9 बजे जाती हूँ और शाम को 5-6 बजे वापिस आती हूँ, और क्योंकि फिर यही अच्छा टाइम है, इसको यूटिलाइज कर सकते हैं हम 3 महीने, या तुम चाहो तो घूम फिर भी सकते हो। और मतलब वो हम पे डिपेंड करता है कि थोड़ा बहुत रिसर्च करो, थोड़ा बहुत इधर उधर घूम लो, क्योंकि समर में हर कोई जाता ही है घूमने के लिए यहाँ पे। तो और फिर मतलब फॉल में फिर मैं यही सोच रही हूँ कि फिर से मैं 9 घंटे का कोर्स लेके, क्योंकि मैं एक बार सोच रही हूँ कि मैं पहले जल्दी जल्दी अपना कोर्स वर्क फिनिश करके, क्योंकि मेरे को शायद मेरे को भी ध्यान नहीं है, मेरे को 24 आवर्स पूरे करने हैं, पता नहीं 27 कुछ ऐसा है। तो अभी समर में किस पे काम कर रहे हो? अभी समर में मतलब मेरी रिसर्च है कैंसर सैंपल पे, मतलब हमारे यहाँ है एक PWS टेक्निक है, मेरे को नाम ध्यान नहीं है किसने डेवलप की है, मतलब की है मैंने भी पढ़ा कोई। हाँ, तो उसपे क्या होता है कि हमारा कि जो वो टेक्निक है वो क्या कर रही है, जैसे हमारे पास एक लेबोरेटरी है वो मतलब उनका अलग से कोई सेटअप है, बायो मतलब मेडिकल का कोई सेटअप है उनका, कोई मतलब बायोमेडिकल लेबोरेटरी है वो, कोई वो उन सैंपल को मतलब वो करके देती है हमें कि वेरीफाइड करके देती है कि ये सैंपल वेरीफाई है, ये इस चीज को का प्रूफ दे रहा है हमें, और तुम भी कर लो। अगर दोनों में कोलैबोरेशन हो जाता है कि दोनों में रिजल्ट आ रहा है कि इसमें भी आ रहा है हमारी PWS में भी, कि हम मतलब सैंपल को कितने नैनो लेवल पे डिटेक्ट कर पा रहे हैं, कितनी अर्ली स्टेज पे डिटेक्ट कर पा रहे हैं हम। जैसे वो क्या करते हैं, वो मतलब जो लेबोरेटरी है वो मतलब माइस में क्या होता है, मतलब माइस में वो मतलब पहले कैंसर डेवलप करते हैं वो खुद कोई इंजेक्शन से जल्दी, फिर वो उसका मतलब जैसे उसका फर्स्ट स्टेज में उसको सैंपल लेते हैं, उसका सेकंड स्टेज में लेते हैं, फिर वो ये देखते हैं कि हम इसको इतनी छोटी स्टेज में डिटेक्ट कर पा रहे हैं या नहीं, और फिर तो फिर हमारे पास सैंपल भेजते हैं तो हम भी अगर उसको वेरीफाई कर देते हैं तो मतलब फिर उनका वो हो जाता है कि हम इससे इसमें आगे बढ़ सकते हैं। तो ये काम है, और अभी अभी हमारे पास नए सैंपल्स आए हैं मतलब, तो उसी पे काम चल रहा है मेरा। अगर उनका वेरिफिकेशन हो गया तो मेरा 1-2 पेपर आएगा जल्दी। आपके भी बड़ी अर्ली स्टेज है, जस्ट बिगिनिंग लर्निंग न्यू स्किल्स इन बायोफिजिक्स एरिया। नाइस, वेरी गुड। ओके, अब तुमको नींद आ रही होगी? नहीं नहीं सर, आज तो मेरी नींद खुल जा चुकी। मतलब यही है, तुम सारे यहाँ पे ऐसा भी बर्डन नहीं है कि जैसे अपने इंडिया में ये होता है ना कि प्रोफेसर्स को चूज करना है कि ये प्रोफेसर मिल गया, हाथ पैर जोड़ने पड़ते हैं पहली बात तो शुरू में कि हमें तुम्हारे अंडर काम करना है, प्लीज हमें करवा दो करवा दो, और फिर उसके बाद जाके वो देते हैं, फिर अगर तुम्हें उसका पसंद ना आए तो इनकेस फिर वही झंझट कि इसको अब छोड़ के कैसे जाए, और वही फिर से दूसरे के आगे हाथ पैर जोड़ने, और फिर तो वही डिप्रेशन होता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि बच्चे कई बार तो 2 साल बाद भी अगर कुछ होता है तो वो छोड़ देते हैं, लेकिन मेन यही होता है कि हमारा टाइम भी जाएगा वो, पर इतना मैटर नहीं करता यहाँ पे। तो अगर तुम्हारा किसी रिसर्च में इंटरेस्ट नहीं बन रहा है तो तुम छोड़ सकते हो, जैसे तुमने 2 महीने काम किया कि ऐसे तेरे को अच्छा नहीं लग रहा अभी, मेरा नहीं इसमें इंटरेस्ट है, तो तुम कोई दूसरा प्रोफेसर चूज कर सकते हो, कोई बर्डन नहीं देगा मतलब तुम्हें यहाँ। Good, yeah. Yes. You basically you are saying choose the group smartly. Yes.
Any more questions? I think Pinky has I think helped answering many questions, sharing her experience as well. Mm-hmm. Only one okay. thing at last. Academic yeah. session is for 9 months or 10 months, like because stipend kai jagah aisa hai ki they are giving according to the academic session. Himani, देखो generally क्या है? Generally 9 month का है, but exceptional cases are always there. शायद आपके केस में 10 month का है, ऐसा है क्या? नहीं, they have not mentioned it anywhere. तो in general it's 9 month. 9 months. Summer consists of 3 months. मतलब हाँ यही जैसे अभी क्या है मेरे को 9 month में जैसे मेरे को यूनिवर्सिटी की तरफ से मिलता है लेकिन अभी 3 महीने क्या वैसे तो मेरे को तो हमेशा ही जैसे टीए पोजीशन मिली है तुम्हें अगर तुम्हारे प्रोफेसर के पास फंड है तो वो तुम्हें आरए देगा तुम्हें जो ये लैब पढ़ाने की ड्यूटीज मिलेंगी शायद तो आरए में तुम्हें वो लैब पढ़ाने की भी ड्यूटीज नहीं मिलती और समर में भी अगर तुम प्रोफेसर के साथ काम करोगे तो वो तुम्हें पे करेगा जितने तुम्हें मिल रही है एग्जैक्ट सेम अमाउंट True. तो जो पहले ऑफर लेटर आता है that is TA based, teaching assistantship, department based offer letter. Once you join a group, then your TA to RA, research assistantship, you're focusing into your research towards your PhD. और मतलब हर most of professors के पास तुम्हें funding मिली जाएगी तो तुम जिसको भी join करे तो देख के ही करना कि ये RA दे रहा है या नहीं बच्चों को हिमानी ने तो already हिमानी ने ऑलरेडी सबसे बात कर रखी यहाँ से हिमानी हैज बीन वर्किंग लर्निंग मतलब आई थिंक राइट कहाँ से सीख रहे हो यार मेरे को भी सीखनी है वो तो मतलब मैं सीख रही हूँ YouTube is the best. I started with Udemy का course but it was not helpful. Don't go for that. YouTube का पहले मतलब इट्स ऑलवेज गुड कि हम थोड़ा सा हिंदी से उसका बेस स्टार्ट करते हैं कई बार ऐसा होता है तो हिंदी में भी है उनकी वीडियोस एंड देन यू कैन स्विच टू इंग्लिश टोटली कि क्या चीजें रिक्वायर्ड है हाँ मतलब होना चाहिए एक लैंग्वेज सबको आनी चाहिए यहाँ पे यूज करने ये मतलब आई वुड से फिजिक्स वाले तो जितने भी है ना मेरे को वहां के सीनियर्स ने भी अभी जिससे बात हुई एवरीबॉडी वाज लाइक नहीं यू शुड नो ईदर मैटलैब और पाइथन और जावा मैं ओके ठीक है मैटलैब इज क्वाइट हेल्पफुल यार सर वन मोर थिंग को वीजा के इंटरव्यू के रिगार्डिंग ही था लाइक आई हैव अप्लाइड टू अदर कंट्री आल्सो So, do I have to mention that I have applied and got selected, but I'm not there? Oh no, I think. अगर पूछे तो बताना. लेकिन आपका तो stamp नहीं है कोरिया का. हाँ. So I think you haven't never applied formally. No one knows except you. Or maybe also. Yeah. So I don't think it's not on the paper. You don't have to tell that. But there might be a question on my passport because I have gone to South Korea once. Korea, yeah. Yes, so they might ask like, what you have gone? आपके लिए आपके लिए आप या आपके लिए question बन सकता है then. You already have that. It means that you have a visa stamp of South Korea, right? Yes. It is also in your I think statement of purpose. Yes, right? It is mentioned. Yeah. Then in your case, I think that Anju was trying to say. I think I agree with her. Then you should tell the Kyungi you, I think it's very common that you're exploring Korea in the winter session. Then obviously curiosity comes that why do you need to try Korea also, I think. Then you can say, yeah, I mean, you had two offers. I mean, Kyungi was there and this was there. But then obviously US is better and top ranking universities are there. Yeah. You have to mold it that. Yeah, true. Good point. अभी तो वीजा इंटरव्यू में मतलब लाइन इतनी लंबी मिली है तो लिटरली 2 मिनट का टाइम ही मिलेगा 2 मिनट तो मतलब 2 मिनट में इतना कुछ नहीं पूछेंगे बस अपने तुम्हारे टॉपिक से रिलेटेड ही क्वेश्चंस करेंगे वो तो वही सब करके जाना अपने अच्छे से चलो ऑल द बेस्ट है दो आई विल टॉक टू ईच ऑफ यू एज टाइम्स गेट्स क्लोजर टू योर वीजा इंटरव्यू ओके एंजॉय करिए सबसे अच्छी बात यह है Enjoy the moment. Thank you so much, Pinky. Yes, thank you. Okay, guys, all the very best to all of you. Thank you.
Thank you so much, Pinky. Take thank care. You, thank you so much, Pinky. You're welcome, guys. Okay, bye bye. Good night. Good night. Good night. Okay. किसी को और क्या रह गए कुछ.